Hello kids, welcome to math session. We are doing algebraic expression and identities. So today, अभी तक आप लोगों ने क्या कर लिया है? So you have learned till now about algebraic expressions. You have learned how can we do the multiplication of binomial with trinomial, binomial with binomial. You have learned many more things. Today we are going to discuss about the second part of this chapter, that is identities. What is the meaning of identity? Let us start the session and let us learn what is the meaning of identity. So let us look at this slide और इसका understanding लेते हैं. अब आपके सामने एक equality लिखी है हमने, a plus 1 multiplied by a plus 2 is equal to a square plus 3a plus 2. अब इसका मीनिंग क्या हुआ कि अगर हम एक जो हमारा वेरिएबल है इसकी कोई वैल्यू रखें एंड वी पुट द सेम वैल्यू ऑफ ए हियर, तो व्हेन वी मल्टीप्लाई या व्हेन वी डू द सॉल्यूशन ऑफ दिस पार्ट एंड वी डू द सॉल्यूशन ऑफ दिस पार्ट द आंसर शुड कम सेम. जैसे नाउ जस्ट लुक एट दिस, हियर आई हैव टेकन द वैल्यू ऑफ ए टू बी 10. ओके, सो आप को मालूम होगा कि जब हम इक्वल टू के बोथ साइड कुछ लिखते हैं तो इसके इक्वल टू के इस साइड जो होता है, दिस इज कंसिडर्ड टू बी LHS, लेफ्ट हैंड साइड, एंड दिस पार्ट इज कंसिडर्ड टू बी RHS, मींस राइट हैंड साइड. ओके, सो यहां पे अब हमने क्या करा, a प्लस 1, a प्लस 2, आई हैव टेकन वैल्यू ऑफ a टू बी 10, तो इंस्टेड ऑफ A, I am writing 10 plus 1, again here 10 plus 2. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे, what the answer will come? 10 plus 1 is 11 and 10 plus 2 is 12. तो when I will multiply 11 with 12, I will get the answer 132. Now I will keep the same value of 10 on right hand side and will solve it. So A square means 10 square. 3 into a means 3 into 10 plus 2. So 10 square, the answer will come 100. 3 into 10, the answer is 30 plus 2. So when I will add this, I am getting 132. 1, 3, 2. So can I say this is equality? Yes. Okay, when I am taking the value of a to be 10, I am getting the same value on LHS as well as at RHS. Clear? Okay, now the next thing what we are going to do, we have taken one more value. Instead of 10, I have taken minus 5. So a plus 1, a plus 2 means instead of a, I will write minus 5 plus 1. Then with this a, I will write minus 5 and plus 2. So minus 5 plus 1 becomes minus 4 and minus 5 plus 2 becomes minus 3. So when I multiply this, I am getting plus ka 12, because minus into minus is plus. 4 into 3 is 12. Okay. Next, I have taken the right hand side, that is a square plus 3a plus 2. So with the, in place of a, I am writing minus 5 square. Then 3 into minus 5 plus 2. So minus 5 into minus 5 will become plus 25. And with further calculation, I am getting minus 15 plus 2. As I am solving it, I am getting 12 as answer. यहाँ पे भी मुझे 12 answer मिला. Right hand side पे value रखने पर भी I am getting 12 as answer. तो क्या हुआ? So हम कह सकते हैं, thus for a is equal to minus 5, we can find that both values are equal. That is, LHS is equal to RHS. So this means this is the identity. Clear? कि जब हम ऐसे कोई equation लिखते हैं कि a plus 1, a plus 2 is equal to a square plus 3a plus 2, तो this can fill by putting any of the value. हम कोई भी a variable की कोई भी value लें, we can always get both equal answers. Moving further, up.
वी शैल फाइंड इट फॉर एनी वैल्यू ऑफ ए LHS इज इक्वल टू RHS. तो ये जो इक्वेलिटी है ट्रू फॉर एवरी वैल्यू ऑफ द वेरिएबल इन इट. सो जैसा मैंने आपको बताया था दिस इज कॉल्ड आइडेंटिटी. तो हम क्या बोलेंगे a प्लस वन a प्लस टू इज इक्वल टू दिस इज एन आइडेंटिटी. क्लियर हो गया. हम किसी चीज को ऐसे इक्वल टू करके नहीं लिख सकते हैं. इज दिस थिंग क्लियर. अभी जैसे जैसे आई विल मूव एंड विल टेक मोर एग्जाम्पल्स द थिंग्स विल गेट मच मोर क्लियर टू यू. नाउ अब ये जो आइडेंटिटीज हैं इनको हमने वी हैव कैटेगराइज. सो दिस इज द स्टैंडर्ड आइडेंटिटी वन. वॉट इज दिस आइडेंटिटी. तो यहां पे जो आइडेंटिटी है वो है ए प्लस बी एंड ए प्लस बी. ठीक है. इसको वी कैन राइट ए प्लस बी होल स्क्वायर. तो आइडेंटिटी क्या बनी a प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू a प्लस बी a प्लस बी एंड दिस इज ऑल्सो इक्वल टू a a प्लस बी प्लस बी a प्लस बी. याद आ गया ना. दिस मीन्स दीज टू आर binomials. Binomial को हाउ डू वी सॉल्व इट. वी टेक आउट वन वेरिएबल मल्टीप्लाई विद बोथ द वेरिएबल्स इन द सेकेंड पार्ट. टेक द सेकेंड वेरिएबल एंड देन डू द मल्टीप्लीकेशन. यही तो हम लोगों ने करा था ना एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस में. देखा था ना द सेम थिंग इज कमिंग ओवर हियर. अब आपको समझ में आया व्हाई हैव वी डन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस. ओके. सो जब हम इसको सॉल्व करेंगे ठीक है तो हमारा क्या आएगा. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारी इस टाइप से एक इक्वेशन बनकर आएगी. और फर्दर जब इसको सॉल्व करेंगे दिस विल बिकम दिस पार्ट. तो हम इसको अगर हम शॉर्ट में लिखना चाहें तो वी कैन राइट ए प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. सो ये जो मैंने रेड से लिखा है दिस इज आइडेंटिटी वन. एंड यू हैव टू कीप इन माइंड ये यू हैव टू लर्न यू हैव टू रिमेंबर दिस यू हैव टू लर्न. धीरे धीरे ये आइडेंटिटीज को हम लोग फॉर्मूला भी कहना शुरू कर देते हैं कि a प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. क्लियर. मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट. अब हमारी आइडेंटिटी टू कि अगर a माइनस बी होल स्क्वायर हो ठीक है. नाउ तो इसका मीनिंग क्या हो गया a माइनस बी इंटू a माइनस बी. अगेन जब हम इन वेरिएबल को सॉल्व कर रहे हैं तो व्हाट आर वी गेटिंग. वी आर गेटिंग जब हमने इसको सॉल्व करा दिस टर्म और इसको फर्दर जब सॉल्व करा फाइनल वी गॉट दिस पार्ट ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. जैसे हम वही सेम जैसे हम क्या हम बाइनोमियल्स को करते दस ए बोथ आर बाइनोमियल्स विद अ नेगेटिव साइन इन बिटवीन. तो हमारी आइडेंटिटी ये बनी. तो हमारी आइडेंटिटी सेकेंड आइडेंटिटी क्या बन रही है a माइनस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. इससे पहले हमने क्या करा था वो हमारा था a प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. बस डिफरेंस क्या आ गया दिस इज माइनस हियर इट इज प्लस. अब आप समझ गए होंगे कि b प्लस बी स्क्वायर क्यों आ रहा है क्योंकि वी आर मल्टीप्लाइंग यहां पर विद माइनस बी एंड माइनस बी. ठीक है. यहां पे जब हमने मल्टीप्लाई करा तो क्या हुआ माइनस बी इंटू माइनस बी. तो माइनस इंटू माइनस विल बिकम प्लस. यहां बच्चे मिस्टेक करते हैं तो डू रिमेम्बर ये प्लस होगा. बीच का जो ए बी वाला पार्ट है उसमें माइनस साइन विल कम. थर्ड आइडेंटिटी a प्लस बी एंड a माइनस बी. अभी हमने देखा था जब वेरिएबल्स थे इट वॉज a प्लस बी a प्लस बी. सेकेंड में हमने देखा था a माइनस बी नाउ वन इज पॉजिटिव द अदर वन इज नेगेटिव a प्लस बी a माइनस बी. तो व्हेन वी आर सॉल्विंग इट हमने जब इसको यहां पे देख रहे हैं सॉल्व कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है a स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी ए प्लस सॉरी माइनस बी स्क्वायर. तो ए बी बी ए मीन्स बात तो एक ही हो गई है ना. दिस कैन बी रिटन एज ए बी माइनस एंड दिस प्लस तो बोथ विल गेट कैंसल आउट.
तो हमारे पास फाइनल व्हाट वी आर गेटिंग, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो थर्ड आइडेंटिटी क्या आ गई, ए प्लस बी, ए माइनस बी इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. क्लियर? सो प्लीज नोट डाउन, मेक अ लिस्ट ऑफ ऑल आइडेंटिटीज इन योर कॉपी एंड कीप ऑन रिवाइजिंग. अगर याद है वेरी गुड, किसी बच्चे को नहीं आता है तो दिस टू डू सम्स फर्दर यू हैव टू कीप दीज आइडेंटिटीज इन योर हैंड, यस इन योर ब्रेन इन योर माइंड, क्योंकि आपको बस यही कहा जाएगा विद आइडेंटिटी थ्री सॉल्व द क्वेश्चन. तो आपको ये बताया भी नहीं जाएगा तो आपको सोचना होगा मैंने आइडेंटिटी थ्री क्या करी थी. ओके, नेक्स्ट वन मोर आइडेंटिटी है, वो क्या है, एक्स प्लस ए एक्स प्लस बी. क्या इसमें आपको डिफरेंस मिल रहा है? उसमें आप देख रहे थे क्या था हमारा, एक हमारा ए प्लस बी जा रहा था, एक एक ए माइनस बी इस होल स्क्वायर जा रहा था, एक जा रहा था ए प्लस बी ए माइनस बी. तो हमें क्या थे, हमें वेरिएबल्स ऐसे कॉम्बिनेशन के मिल रहे थे. यहां क्या है, हम वेरिएबल हमें थ्री मिल रहे हैं, एक्स ए एंड बी. अभी तक हमारे पास वेरिएबल टू थे और एक वेरिएबल इज कॉमन. क्लियर? सो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर जो आएगा विल कम इन दिस फॉर्म. ये हमारी एक और स्पेशल आइडेंटिटी है. तो इसमें आप ध्यान दीजिए कि आपका अगर एक वेरिएबल कॉमन चल रहा है और दो डिफरेंट वेरिएबल्स, टोटल देयर आर थ्री वेरिएबल्स, तो आप कैसे करेंगे इसको, एक्स प्लस ए एक्स प्लस बी. आंसर क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी ब्रैकेट एक्स प्लस ए बी. हाँ, ये थोड़ा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, लिखना पड़ेगा. एक दो बार लिखेंगे आई एम कॉन्फिडेंट यू कैन ईजली लर्न. इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है. देखिए आप, ये तो एक्स स्क्वायर आ गया ना, फिर आप ये जानते हैं ये ए बी है, ये भी जाएगा, तो दिस पार्ट तो आ गया. अब इन दो में आप क्या करेंगे, एक ये वेरिएबल और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे कॉमन वेरिएबल से. सो एक बार हम बिना देखकर लिखने की कोशिश करते हैं, एक्स स्क्वायर हो गया. चलिए हम भूल रहे हैं, हमने यहाँ पे ए बी लिख लिया. अब हमने देखा हमारे दो वेरिएबल हैं तो हमने क्या कर दिया, ए प्लस बी और यहाँ पे हमने एक्स लिख दिया, आ गया. तो यू कैन डू प्रैक्टिस इन दिस वे ऑल्सो. नाउ दीज आर द लिस्ट ऑफ आइडेंटिटीज, जैसे मैंने एक बता दी है शीट. तो अगर आप खुद बनाना चाहें वेरी गुड, अदरवाइज नोट फ्रॉम दिस शीट एंड स्टार्ट लर्निंग, बिकॉज आगे अब जो हम लोग करेंगे वी विल स्टार्ट द एक्सरसाइज और उसमें आपको ये याद होगा, देन ओनली यू विल फाइंड इट वेरी इजी टू डू. ओके, सो ए प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, ए माइनस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, ए प्लस बी ए माइनस बी इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, एक्स प्लस ए एक्स प्लस बी इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी एक्स प्लस ए बी. सो प्लीज लर्न. अब आपका क्या है, आप मैथ्स, यस इट इज गेटिंग अब एट अ हायर लेवल. सो किड्स, डिड यू एंजॉय लर्निंग ऑल दिस पार्ट? यस, ये बहुत इंटरेस्टिंग है. एक बार ये आइडेंटिटीज लर्न हो जाएंगी, यू कैन ईजली डू. तो सी यू इन द नेक्स्ट सेशन, वी आर गोइंग टू सॉल्व सम ऑफ द सम्स बेस्ड ऑन दीज आइडेंटिटीज. लेट अस मीट अगेन, बाय.